खांसी से आराम। अगर आपकी खांसी कई दिनों से ठीक नहीं हो रही है तो आप शहद का इस्तेमाल करें। यह खांसी से आराम दिलाने की असरदार घरेलू दवा है। शहद से मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण संक्रमण को और बढ़ाने से रोकते हैं। साथ ही यह कफ को पतला करती है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। खास तौर पर जो लोग सूखी खांसी से परेशान रहते हैं, उन्हें शहद से जल्दी आराम मिलता है। सेवन विधि। खांसी से आराम पाने के लिए आप 2 तरीके से शहद का सेवन कर सकते हैं। पहला तरीका, रात से सोने से पहले गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर उसे पिएं। यह बलगम को पतला करने के साथ साथ खांसी से जल्दी आराम दिलाती है। दूसरा तरीका, अदरक और शहद से तैयार पेय भी खांसी से आराम दिलाने में कारगर है। थैंक यू।